अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान रडार। 25 जून की ताज़ा तरीन मौसम की अपडेट लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि मुल्क के किन शहरों में तेज़ बारिश, गरज चमक के साथ तूफ़ान, किन शहरों में आंधी चलेगी और किन शहरों में गर्मी की शिद्दत है जो बरकरार रहेगी, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम पाकिस्तान भर का तफसीली मौसम आपको बताएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं सूबा पंजाब की। लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, रावलपिंडी, अटक और चकवाल में शाम और रात के औकात में बादल बनने और कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान मौजूद है। फैसलाबाद, सरगोदा और जंग में मौसम ज़्यादातर गर्म रहेगा, ताहम मकामी तौर पर आंधी आ सकती है। जनूबी पंजाब के शहरों में मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान, डेरा गाजी खान और राजनपुर में शदीद गर्मी बरकरार रहेगी, लेकिन बाज़ इलाकों में आंधी और हल्की बारिश का इम्कान भी मौजूद है। अब चलते हैं सूबा सिंध की तरफ। तो सिंध में कराची में समुद्री हवाएं मौसम को निस्बतन बेहतर रखेगी, जबकि मतला जज़वी अब्रलूद रह सकता है। हैदराबाद, सखर, नवाबशाह, खैरपुर और लाड़काना में गर्मी और हबस बरकरार रहेगी। अंदरूनी सिंध के बेशतर इलाकों में दर्जा हरारत 40 से 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। बलूचिस्तान में कोयटा, ज़ियारत, मूसा खेल, बारखान, लोरा लाई, खुजदार के तरफ कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश मतवक्के है, जबकि और दालबदीन में समेत जनूबी बलूचिस्तान में शदीद गर्मी बरकरार रह सकती है। तो इसके बाद आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं। मुजफ्फराबाद, नीलम वैली, रावलाकोट और बाग में बादलों की आमदरफ्त के साथ वक्फे से बारिश और गरज चमक का इम्कान मौजूद है। इन इलाकों में मौसम खुशगवार रहने की तवक्का है। गिलगित बल्दिस्तान में गिलगित, स्कर्दू, स्तूर, हुंजा और दिया मीर के बाज़ मकामात पर बारिश और गरज चमक हो सकती है, जबकि पहाड़ी इलाकों में ठंडी हवाएं चलने का इम्कान है। नाज़रीन, मजमूई तौर पर पाकिस्तान के जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर गर्मी बरकरार रहेगी, जबकि शुमाली इलाकों आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्दिस्तान और बलूचिस्तान के शुमाल मशरक़ी इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश और आंधी चलने के इम्कानात हैं। अगर आप अपने शहर की रोज़ाना की मौसम की ऑथेंटिक अपडेट चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।